सब्सक्राइब करें अपना यूट्यूब चैनल अपना मेडिसिन हब और प्रेस करें बेल आइकन पर लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए। स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल अपना मेडिसिन हब में, जहां पे आप पाते हैं दवाइयों के बारे में 100% सही जानकारी और संपूर्ण जानकारी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, जैसा कि आप लोग जान रहे हैं कि अभी सर्दियों का मौसम चल रहा है। सर्दियों के मौसम को वायरल बीमारियों के मौसम के तौर पर भी जाना जाता है, क्योंकि सर्दियों की शुरुआत के साथ ही खांसी, जुकाम, फ्लू, कॉमन कोल्ड और अन्य प्रकार की वायरल बीमारियों का मरीज बढ़ने लगता है। इसके कई कारण होते हैं, जैसे कि ठंड के मौसम में हवा में रुखापन बढ़ जाता है, जिससे सांस लेने में परेशानी होने लगती है और सर्दी खांसी की यह समस्या महसूस होने लगती है। इसके साथ ही कॉमन कोल्ड या फ्लू होने पर भी कॉमन कोल्ड सिम्टम्स के तौर पर बुखार, बदन दर्द, हेडेक, खांसी, ये सारी समस्याएं होने लगती है। तो इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कॉमन कोल्ड की डायग्नोसिस के बारे में फुल डिटेल्स। तो वीडियो में अंत तक बने रहें। मैं हूं आपका दोस्त सबील अहमद और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल अपना मेडिसिन हब। तो चलिए दोस्तों यहाँ से कुछ नया सीखते हैं। तो दोस्तों इसमें आप रिको फास्ट प्लस या नो कोल्ड प्लस टैबलेट का यूज कर सकते हैं। यदि आपको कॉमन कोल्ड हुआ है तो आप ये दोनों मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। दोस्तों रिको फास्ट प्लस टैबलेट श्रेया लाइफ साइंसेज प्राइवेट लिमिटेड द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है। दोस्तों इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें पैरासीटामोल 500 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में, साथ ही फेनाइलफ्यूरिन 10 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में और ट्रिप्रोलिडीन 2 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में रहता है। दोस्तों रिको फास्ट प्लस टैबलेट मुख्य रूप से बंद नाक, डोंगेस्ट साइनस ओपनिंग्स, बहती हुई नाक, छींकने या गले की खुजली और आम सर्दी के, हाई फीवर या अन्य अपर रेस्पिरेटरी एलर्जी के कारण पानी की आंखों की अस्थायी राहत प्रदान करने के लिए यूज किया जाता है। रिको फास्ट टैबलेट या नो कोल्ड टैबलेट को एक हल्के एनाल्जेसिक के रूप में भी क्लासिफाइड किया जा सकता है। इसका उपयोग ठंड के लक्षणों, बुखार और दर्द निवारक के रूप में किया जाता है। यह दवा गर्भावस्था और स्तनपान कराने के दौरान उपयोग करने के लिए सुरक्षित माना जाता है। दोस्तों अगर रिको फास्ट प्लस या नो कोल्ड प्लस टैबलेट का साइड इफेक्ट की बात की जाए तो आपको ड्रोसिनेस, नर्वसनेस, इंसोमिना, हेडेक, फैटिग, डाइजीनेस, वेट गेन, नोसिया, एब्डोमिनल पेन एंड वीकनेस, तो ये सारे कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स आपको ये दवा लेने के बाद हो सकते हैं। दोस्तों अगर क्विकली रिलीफ आपको कॉमन कोल्ड से चाहिए तो आप रिको फास्ट प्लस या नो कोल्ड प्लस टैबलेट के साथ मोन्टीना एल टैबलेट और एजीलाइट 500 मिलीग्राम टैबलेट को साथ में ले सकते हैं, जिससे आपको क्विकली रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोग को बहुत हेल्पफुल लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों में जरूर से शेयर करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, खुश रहे, अपना ख्याल रखें।